today. I am your host, Dr. Sajni Vaidya from Bahrain. Today's topic we have kept spring or VASANT RITU. When we just listen to that name, a riot of colors and a riot of festivals comes to mind. Like in February last, we had the Vasant Panchami, and this colorful season goes on beyond Holi also, which will be approaching now in March. So keeping that in mind, spring is one of the favorite, most popular topics of many poets as well. When it comes to poets and their seasonal choice of subjects, spring is what takes precedence. There is something to be said about spring and with its new life, warmer weather, and flowers and trees that come into leaf. We have a lot of poets who have written beautiful poetry on spring. I'll just read a few lines by Emily Dickinson. Through primrose tufts in that green bower, the periwinkle trailed its wreaths. And it's my faith that every flower enjoys the air it breathes. The birds around me hopped and played. Their thoughts I cannot measure, but the least motion which they made, it seemed a thrill of pleasure. We also have a lot of poems by William Wordsworth and Tennyson and a few others, but let us first come back to our poets who are participating today. And let me invite Dr. Niren Sachdeva, who is a very prolific poet. Oh, really? And keeps us busy with his daily poetry that he posts on our chat groups. But there is a retired neurosurgeon, but very fond of poetry. Welcome, Dr. Niren, and please your poem, your choice of poem today. Thank you, Sajni ji. Thank you. Just 1 second. Please keep your poems ready to read. It's ready. Take your name, and you have about 4 to 5 minutes each. Sure. The first round, then we can go on. Thank you. So thank you, Sajni ji. So the topic is Basant, Savan Ritu, Basant Ritu. So I've written a few words on that. किसी ने हमें कहा, अब मौसम बसंत आ रहा है, क्या ख्वाहिशों में आ रहा है उछाल, क्या दिल की धड़कनों में मचा रही हैं धमाल. I hope you are able to hear me, Vasant. Okay. Yes. Please go a little slow, Niren. Enjoy your words. Okay, sure. So किसी ने हमें कहा, अब मौसम बसंत आ रहा है, क्या ख्वाहिशों में आ रहा है उछाल, क्या दिल की धड़कनें मचा रही हैं बवाल. सावन के मौसम में क्या आरजुओं के लगे हुए हैं मेले, यकीनन अब नहीं रहना चाहोगे तुम अकेले. हम हंस दिए मुस्कुरा दिए, कहा अगर दिल में खुशी है, मन में सुकून है, तो हर वक्त मौसम बसंत है. खैर तहे दिल से हम इस मौसम का करते हैं शुक्राना. सावन के आते ही आशिकों का बदल जाता है नजराना, बहुत रंगीन हो जाता है उनका जमाना. बसंत के आने पर वातावरण हो जाता है मनमोहक भी रोचक भी. छम छम सावन की फुहारें, मदमस्त हो जाते हैं नजारे. हवाओं में हो जाता है बूंदों का मिश्रण, और भव्य होती है हरियाली, तो जीवन हो जाता है संपूर्ण. इस ऋतु में पत्तों के बदलते रंग भी होते हैं बहुत दिलकश, और रंग बिरंगे महकते फूलों की क्यारियां भी करती हैं अचंभित. जवां दिलों में तमन्नाएं भी फिर उठने लगती हैं असीमित. इस बसंत ऋतु में कुदरत की खूबसूरती भी होती है चरम सीमा पर, और आशिकाना दिलों पर भरपूर होता है असर.
इधर आई बसंत ऋतु, उधर आई बरसातें, ये क्या नीले आसमान में दिख रहा है इंद्रधनुष। और ये तो हद ही हो गई, और ये तो हद ही हो गई, ऐसा लग रहा है कि इंद्रदेव झूला झूल रहे हैं और दिख रहे हैं बहुत प्रसन्न और खुश। आशिक दिलों पर छाई हुई है दीवानी, इस सावन के बरसातों में भीगने का अलग ही है मजा। एक महबूब ने अपनी महबूबा से कहा, आज बखूबी दिखा दो जुनूने ते इश्क की अता। आज चूड़ी पायल बिंदिया काजल गजरा सब पड़े रहने दो। आज चूड़ी पायल बिंदिया काजल गजरा सब पड़े रहने दो। खींच के बांधो जुल्फों को और एक लटको गाल पे रहने दो। और बेपना बेइंतहा मोहब्बत करता हूं मैं तुमसे, आज ये मुझे बार बार कहने दो। बसंत के मौसम में ना चाहिए कोई जेवर और ना कोई आभूषण, बस एक मुस्कुराहट, बस एक मुस्कुराहट महबूबा की भीगी गालों पर ला देती है अजब सी सजावट। एक राज की बात बताऊं, इस मौसम में फिजाओं में भी होती है एहसासे प्रीत की मिलावट। सावन के झूलों पे झूलना, सावन के झूलों पे झूलना, ये भी अलौकिक है अनुभव। इसीलिए तो इस मौसम का हमारी जिंदगानियों में है इतना महत्व। इस मौसम में हर बाशिंदा कुछ इस तरह चाहता है भीगना कि उसके अंग अंग से प्यार का अमृत रस छलके और फिर वो उभरे कुछ और संवर के, कुछ और निखर के। सावन की बारिशों का और बसंत ऋतु का बहुत घातक सिद्ध होता है मिलन। सावन की बारिशों का और बसंत ऋतु का बहुत घातक सिद्ध होता है मिलन। इंसान का संयम टूट जाता है, वो हो जाता है इच्छुक और इश्क मोहब्बत के इस खेल में बन जाता है एक भिक्षुक। अब और नहीं कुछ लिख सकता मैं, अब और नहीं कुछ लिख सकता मैं। ये रंगीन फिजाएं और कुदरत की नायाब अदाएं, खुशी के आंसू बहने लगे हैं, ना चाहकर भी मैं हो गया हूं बहुत भावुक। सो थैंक्स ऑलमाइटी लॉर्ड फॉर गिविंग अस दिस ब्यूटीफुल प्लेनेट अर्थ एंड ऑल दिस बसंत सावन ऋतु। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। वाह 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 वाह, बहुत बहुत खूबसूरत लिखा है थैंक यू। डॉक्टर नरेन जी आपने। और आपकी जो कविताएं हैं उनको पढ़ के और सुन के ऐसा लगता है कि आपका जो पेन नेम है ना, वो आशिक रख देना चाहिए। I'm And all sure. your poems reflect that. Yes, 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 सभी full of सभी that. लोग ऐसे ही होते हैं जो लिखते हैं। लेकिन आप पे वो पेन नेम बहुत सूट करेगा। I'm चलिए, sure thank you our very other much. colleagues will definitely agree with what I'm saying. Thank you. Okay, I'd just like to read out a few lines that Wordsworth has written on spring. A light exists in spring, not present on the year at any other period, when March is scarcely here. A color stands abroad on solitary fields that science cannot overtake, but human nature feels. Right? Beautiful, beautiful. So on that note, I will request Mr. Rajiv to please present his poetry. He's also a very active writer and poet and has published his poems in many literary journals. Welcome, Mr. Rajiv. Thank you, Sajni ji. And warm greetings to all the poets who are there this evening. I occasionally write in Hindi also, so I'm just trying out a poem in Hindi today. Sure, that's wonderful. वसंत, आ गया है वसंत, छा गया है रंग और मस्ती, खुशी का माहौल फैल रहा है, हवा में है प्रेम का सुगंध। ऋतुओं तो आती रहती है, वसंत से गर्मी, फिर वर्षा, पतझड़, शीत, पर आज हम कल का ना सोचेंगे, सिर्फ वर्तमान का मजा लेंगे। है वसंत, नव यौवन में तुम्हारा सौंदर्य, शोभा प्रताप से हम सब आकर्षित। आज न सोचेंगे कल की बात, सिर्फ खेलेंगे, खुशियां मनाएंगे, मग्न हो जाएंगे तेरी खूबसूरती में। हाँ, कल बदलेगा स्थिति, उस समय जो करना है करेंगे, पर आज पूरा फायदा उठाएंगे तेरा, ओ खुशियों का प्रतीक ऋतुराज,
प्रिय वसंत। धन्यवाद। Very nice. Very good attempt with Hindi. This is what Yes, I yes, feel very is nice. an achievement for this program, you know. Yeah. People are attempting to write in in Hindi, in English, but you're attempting different languages that you're not comfortable with. Thank you. Thank you, Mr. Rajiv, for that beautiful poem. I'll just read a few other lines that I've come across again on the net. There is no time like spring. There is no time like spring when life's alive in everything. Before new nestlings sing, before cleft swallows speed their journey back along the trackless track, God guides their wing. He spreads their table that they nothing lack. Before the daisy grows a common flower, before the sun has power to scorch the world up in his noontide hour. So before the summer comes in, you know, the flowers have a chance to bloom. On that note, I would like to invite Anjali ji. Are you ready with your poem? Anjali Sharma. Anjali Sharma is a master's in politics and has been writing poetry since the age of 12. So welcome Anjali ji with your poem. थैंक यू सो मच सजनी जी। और ऋतुराज बसंत की बात आ रही है, तो मेरा कविता का जो शीर्षक है वो ऋतुराज बसंत है, और उसके बारे में जो कुछ सोचा है वो कविता में है, तो आप सुनिए। ऋतुराज बसंत। चहु ओर खिले हैं फूल बसंती, चहु ओर खिले हैं फूल बसंती, ऋतुराज बसंत जो आया है, ऋतुराज बसंत जो आया है। अब पीले पीले सरसों के फूलों से, पीले पीले सरसों के फूलों से हर खेत खेत लहराया है, हर खेत खेत लहराया है। अब पंछियों की कलरव ध्वनि से, पंछियों की कलरव ध्वनि से आकाश गगन चहकाया है, आकाश गगन चहकाया है। और रंग बिरंगे सुंदर फूलों से, बसंती फूलों के अलावा बाकी फूलों की भी बहार आती है, रंग बिरंगे सुंदर फूलों से सारा उपवन महकाया है, सारा उपवन महकाया है। और कोमल कोमल नव पत्तियों से, नई पत्तियां खिलती हैं, नए कोपल निकलते हैं, तो कोमल कोमल नव पत्तियों से संपूर्ण तरुवर नहाया है, संपूर्ण तरुवर नहाया है। और शाख शाख पर अंकुर फूटे, शाख शाख पर अंकुर फूटे, नव स्फुटन से जग लहकाया है, नव स्फुटन से जग लहकाया है। भांति भांति के जीव जंतु से, इस मौसम में तरह तरह के जीव जंतु और पशु पक्षी दिखाई देते हैं। भांति भांति के जीव जंतु से नया सृजन अब आया है, नया सृजन अब आया है। चिड़ियाएं बहुत सारे बच्चे देती हैं, अंडे देती हैं इस समय। नया सृजन अब आया है। और प्रकृति हमारी अनमोल धरोहर, प्रकृति हमारी अनमोल धरोहर, सुहाना समय अब आया है। और आबो हवा सब पुलकित करती, आबो हवा सब पुलकित करती, समय वसंत ऋतु का आया है, समय बसंत ऋतु का आया है। और जन जन नाचे पशु पक्षी झूमे, मतलब केवल इंसान ही नहीं, पशु पक्षी, पूरा वातावरण, पूरी प्रकृति मस्ती में छा जाती है। जन जन नाचे पशु पक्षी झूमे, मौसम मस्ती का छाया है, मौसम मस्ती का छाया है। और तन मन झूमे पुलकित मन से, तन मन झूमे पुलकित मन से, समय उमंग तरंग का आया है, समय उमंग तरंग का आया है। भंवरे तितली सब मंडराते, क्योंकि फूल लगते हैं तो इस समय जो कीट होते हैं वो भी बहुत ज्यादा दिखाई देते हैं उपवन में। तो भंवरे तितली सब मंडराए, समय नूतन सृजन का आया है। शीतल निर्मल जब पवन चले, शीतल निर्मल जब पवन चले,
जीवन जोश और उल्लास से लहकाया है, जीवन जोश उल्लास से लहकाया है। ये ऐसा मौसम होता है ना, बहुत सर्दी होती है ना बहुत गर्मी होती है, तो बहुत अच्छा मौसम लगता है। मौज में अपनी सब हैं डूबे, मौज में अपनी सब हैं डूबे, कण कण यहाँ बल खाया है, कण कण यहाँ बल खाया है। धरती ने रंगीन चादर ओढ़ी, धरती ने रंगीन चादर ओढ़ी, ऋतुराज बसंत फिर आया है, ऋतुराज बसंत फिर आया है। थैंक यू सो क्या मच। बात, क्या बात, क्या बात, वाह वाह वेरी वाह, नाइस, वेरी नाइस थैंक संजीव, वेरी नाइस, बहुत ही खूबसूरत लिखा है आप, ब्यूटीफुल डिस्क्रिप्शन। ब्यूटीफुल, थैंक यू सो मच। रियली वंडरफुल। सजनी जी, निरेन भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप इतनी खूबसूरती से सब एक्सप्रेस कर पाती हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है आपकी पोएट्री सुनते सुनते। थैंक यू। और वसंत ऋतु ऋतु तो है ही ऐसी, मतलब जब नाम जी सुनो तो मन में आनंद उभर आता है ना? जी जी जी, बिल्कुल। Some lines by Billy Collins on spring. If ever there was a spring day so perfect, so uplifted by a warm, intermittent breeze, that it made you want to throw open all the windows in the house and unlatch the door to the canary's cage. Indeed, rip the little door from its jam. A day when the cool bricks path and the garden bursting with peonies seemed so etched in sunlight that you feel like taking a hammer to the glass paperweight on the living room end table and releasing the inhabitants from their snow covered cottage. So it is such a beautiful weather, and God has gifted us with such wonderful weather, especially after winter. In those countries where they have excessive cold and they're coming out of the snow, you can Yeah. imagine what they must be feeling, right? So, can I invite Mr. Zoeb Dalal now to present his choice of poem? I think he's written his own poetry too. So welcome, Mr. Zoitala. And the others, please keep a second poem of yours ready on spring if you have, because some of the participants have not yet joined the program. So please Thank keep. you. Yeah. Thank you, madam. Spring or The rest Vasant, can please mute themselves so there is no disturbance when Mr. Zoeb is reading his poem. Thank you. Vasant or spring. As you said, the time of joy starts, and it gives happiness as well as sadness. So I start with a song, very famous song. बदल जाए अगर माली, चमन होता नहीं खाली, बहारें फिर भी आती है, बहारें फिर भी आएंगी, और फिर वो sadness. Yes. One poet says, आ गई फिर से बहारें आ गई, आ गई फिर से बहारें आ गई, दिल पे गम की बदरियां फिर छा गई, हसरतों के बाग वीरा हो गए, आप दुनिया से, हम तो दुनिया से परेशान हो गए, आपकी यादें हमें तड़पा गई, आ गई फिर से बहारें आ गई. Now a short essay. Spring is Bahar in Persian and Urdu, Vasant in Hindi and Sanskrit, and Rabi in Arabic. Various names, but scene is the same. Flowers suddenly bloom on shrubs and trees. In India, mango trees are loaded with branches. The branches are loaded with hundreds of flowers, mango flowers. Air is full of chirping birds and butterflies. So my poem is like this. Months of blue, the atmosphere. When it is windy, it is all blue. Months of blue, the atmosphere.
leaves brown from the trees, blown down to terra firma. Did it come down? I use the word terra firma for the earth. Then it happened. The sun's intense shines on land and sea. Sun intense shines on land and sea to make the tree branches come alive. Suddenly all the branches have small leaves, they come alive. And bees clinging to hive. Spring is in the air as fragrance of flowers fills the hearts, and Vasant festivities starts. Happy are farmers to sow seeds in fields, then spray colors on all and one on all, play holy, a day for all to show. Spring relates to youth, to greet the prime of life. Spring relates to youth, to greet the prime of life, as autumn relates to old and wise. Now here there are I've used some puns. Nature springs to life. Nature springs to life as March runs into April. Hot sun May, steam the sea. Hot sun May, steam the sea as clouds rise above the hill. Spring is a time which signals the joyous times of rains, and all the wheels of life turns to turn seeds into grains. Thank you very much. Very nice. Very nice. Thank you. Yeah, it is a time when also the harvest season comes. Yes. Yes, and people start collecting their grain from the fields. Yes. Soon we will have the Vaisakhi also over here. Vaisakhi, yes, So, very yeah, soon. the spring season is full of festivals. Fantastic. I've kept India in mind when I'm writing this poem. Yes. In India, if you see the mango trees now, at this moment, they have become all like brownish. They have each a branch has so many flowers, and only few mangoes will come up on the leaves, on the branches, and then again the whole tree becomes full of mangoes. Yes, wonderful. Yeah. When you talk of mangoes, it reminds me of a beautiful song. If I may sing a few lines for you. Sure. It's a beautiful song, one of my favorite songs. Most welcome. Nalini ji knows and probably heard it. But ओ पंछी प्यारे सांस तारे बोले तू कौन सी बोली बता रे बोले तू कौन सी बोली बंदिनी पंछी प्यारे सांस तारे बोले तू कौन सी बोली बता रे बोले तू कौन सी बोली फागुन महीना फूले बगिया आम झरे अमराई मैं खिड़की से चुप चुप देखूं रुत बसंत की आई रुत बसंत की आई वो पंछी प्यारे सांस तारे बोले तू कौन सी बोली बता रे बोले तू कौन सी बोली थैंक यू very nice melodious Very nice. Bandhani. बहुत सुंदर All songs are beautiful of this group. बिल्कुल बहुत ही You must put this song today. Sing and sing. So now I would like to invite Nalini Popat to please present her selection.
and her Hello, poem. everybody. She's joining us from Bangalore, and she's also a versatile, talented literary person. Oh, no, please. Anyway, thank you so much, Sajni. And hello, everybody. Hello. I'll just sing a song. Geet Vasant par likha hai. So I'll sing that. You've written that yourself, Nalini? Yes, It's a yes, self-written yes, yes. song? Lovely. Yes, self-written. Lovely. डाल डाल पर महके केसरी, रंग गुल मोहर काहे सोहत, आई बसंत ऋतु राज सुहाए, सज श्रृंगार तन मन बहकाए, डाल डाल पर महके केसरी, पंछी कलरव गीत सुनाए, बाग बाग उड़ उड़ कर गाए, सुर सजित ऋतु आई बसंती, पीहू पीहू की गूंज सुनाए, डाल डाल पर फुदक फुदक कर कोयलिया पी को है बुलाए, मन मयूर नाचे थिरक थिरक कर, मन मचले वो रुत है आई, कर श्रृंगार ऋतु आई बसंती, फूल फूल पर भ्रमर है गूंजित, कलियों पर बिखरी है सुनहरी, किरणों का रेशमी अंचल, बोराए अमवा भी डार पर, सपनों की नव पल्लवित बेले, मधुर मधुर आस लाए बसंती, रुत मिलन की आई बसंती, मन श्रृंगार भर लाई बसंती, धरा की सरसों चुनर लहराए, नीले गगन तले पीतांबरी धरती, मधुर मिलन का साज सजाए, बाह फैलाए सज शजर भी, रवि किरणों से आँख लड़ाए, कर विदा मौसम शिशिर का, रंग कुदरत ने फिर से ओढ़े, कान राधा संग सखी खेले होली, फागुन के मीठे फाग सुनाए, आई बसंत ऋतु आई बसंती, डाल डाल पर महके बसंती, डाल डाल पर महके केसरी. Thank you. Wow, it Very was nice. so beautiful, Nalini. Overwhelming. Very nice. Absolutely fantastic. एक तो शब्दों का जाल और ऊपर से आपकी सुरीली आवाज, क्या कहने, क्या और कहने। लहजा बड़ा खूबसूरत, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। खूबसूरत। और आपने तो वसंत ऋतु के हर पहलू का वर्णन किया है। हम तो मोर और मोरनी की तो अभी तक किसी ने बात नहीं की थी, आपने मोर और मोरनी को भी मन मयूर याद किया। नाचे। बहुत ही खूबसूरत। थैंक यू सो मच। एंड नाउ आई थिंक आई विल रिक्वेस्ट नरेंद्र चावला जी, आप रेडी हो? हाँ जी, नमस्कार नरेंद्र जी। कैन यू अनम्यूट योरसेल्फ
and recite your poem, please? Are you ready? Just get ready. Yes. Unmute yourself, Mr. Narendra ji. Unmute yourself. Yeah, while he's doing that, I will just read a few lines by William Blake on spring, one of the well-known poems, English poets. Very few lines, but he has described it so beautifully. Different style of writing poetry. Sound the flute. Now it's mute. Sound the flute. Now it's mute. Birds delight day and night. Birds delight day and night. Nightingale in the dale. Nightingale in the dale. Lark in the sky, merrily, merrily, merrily to welcome the year. So such few words, you see, and he is, stagnated them in such a beautiful way. Just two words or three words in each line. So that's also a style of writing poetry. Just wanted to bring that out here. Yes, Narendra ji, please read your poem if you're ready with it now. Try to keep your poems ready so that we don't, waste any time and everybody has a chance to read out their poem and the continuity of the mood stays as well. Unmute yourself, Narendra ji. You're on mute. We can't hear you. And the others, please. अब आवाज आ रही है मेरी? No, Yes, you're audible now. The others, please mute yourselves because there's a lot of noise coming. Thank you. थैंक यू। Thank you. हाँ जी, तो ये वसंत ऋतु पर भी मैंने 2-3 बार कविताएं लिखी, मगर मुझे सोच में पड़ गया कि आज अपनी बहन सजनी जी के कहने पे कौन सी कविता रखूं मैं। जी जी। तो ये मैंने 2013 में लिखी थी और मुझे बार बार ये अच्छी लग रही है, इसलिए मैं आपकी सेवा में ये प्रस्तुत कर रहा हूँ। आशा है पसंद आएगी जरूर। बाकी आजकल तो मैं जो वातावरण चल रहा है उसके ऊपर लिख रहा हूँ, लेकिन मैं पॉजिटिव ही लिखता हूँ ज्यादातर। जी जी, आज वसंत ऋतु का टॉपिक है तो हाँ जी, वसंतोत्सव, स्प्रिंग फेस्टिवल। वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। सकल जगत इससे करता है प्यार। वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। वसंत पंचमी नवोदय का संदेश है लाती। वसंत पंचमी नवोदय का संदेश है लाती। बाग बगीचों में बहारें हैं आती। प्राणी जगत में नव जीवन का संचार। सकल जगत इससे करता है प्यार। वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। खेत खलिहानों ने ओढ़ी पीली चादर। खेत खलिहानों ने ओढ़ी पीली चादर। पतझड़ को दिया विदाई का आदर। परिवर्तन नियम होता जीवन आधार। वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार।
सकल जगत इससे करता है प्यार। पक्षी वृक्षों में देखो मधुर चहचहाते, पक्षी वृक्षों में देखो मधुर चहचहाते, पुष्प वाटिकाओं में भी है मुस्कुराते। वसंत ऋतु कहलाती है ऋतुराज, वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। फूलों की कलियां खिल खिल झलक दिखलाती, फूलों की कलियां खिल खिल झलक दिखलाती, गेंदा गुलाब जूही नाचती है गाती, भ्रमर झूमते करते मधुर गुंजार, वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। अंतिम शब्द है, हरियाले वनों में कोकिल कुहू कुहू कूजती, हरियाले वनों में कोकिल कुहू कुहू कूजती, आमों की डालियों में सखियां झूला है झूलती, किसान भाई खुशी खुशी, किसान भाई खुशी खुशी गाते मल्हार, वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। सकल जगत इससे, सकल जगत इससे करता है प्यार, वसंत प्रकृति का है अनुपम उपहार। वसंत ऋतु तो कभी भूल नहीं सकती, क्योंकि इसमें हमने बचपन से ही सुना कि इसमें सभी शुभ कार्य बिना किसी पंडित से या बिना कोई पत्री देखे हुए कर सकते हैं। तो मेरी तो शादी भी इसी दिन हुई थी वसंत दिन। हाँ हाँ हाँ, क्या बात है। Thank you. धन्यवाद। Very nice poet. Very nice poem. I'm so happy that we have this topic today because everybody is breaking into a song. ये बहुत खूब, बहुत खूब. थैंक यू। Next, yes. Next, I would like to invite Sanjeevani to present her poem. Welcome, Sanjeevani ji. Please unmute yourself. Yes. You have muted yourself again. Please unmute yourself. No, we cannot hear you yet. Please unmute yourself. हाँ, Okay. yes, अभी ठीक है. पावर गई है यहाँ पे, मैं खिड़की में बैठी हूँ। ओहो, क्या करूँ? ये एक खूबसूरत बात है हमारे प्रोग्राम की कि इंडिया के हर एक कोने से कहाँ से लोग जुड़े हैं. आई एम सो हैप्पी अबाउट दैट. वेलकम जी. अच्छा, मैं बोल रही हूँ। बसंत ऋतु। आओ रे आओ रे, आओ रे आओ रे, सुर में सुर मिलाए, चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। आई रे आई है, आई रे आई है, वसंत ऋतु की बाहर आई है। हरी भरी खेती में देखो हरियाली छाई है। हर किसी का अंगना, हर किसी का अंगना चहक उठा है। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। नवयुवक नवयुवक नवयुवती, बच्चे बूढ़े नाचे गाए धूम मचाए। नवयुवक नवयुवती, बच्चे बूढ़े नाचे गाए धूम मचाए। अपने बचपन को ढूंढ रहे हैं, उम्र का किसको लिहाज नहीं है। तितलियों की तरह जवानी मचल रही है, तितलियों की तरह जवानी मचल रही है। चलो हम सब मिलके सुनहरी
वसंत ऋतु मनाए। पंछियों के किलकारियों से उपवन भी देखो गूंज उठा है। कोयलिया अम्बवा के डाल भर गाए, कुहू कुहू मधुर संगीत सुनाए। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। तोता मैना की जोड़ी जमे है, तोता मैना की जोड़ी जमे है। मैना सुनाए प्यार की बोली, मैना सुनाए प्यार की बोली। तोता विठू विठू करे है, छुई छुई मयूर, छुई छुई मयूर नृत्य करे है। चार चांद लगे हो जैसे, चार चांद लगे हो जैसे, हीरे जैसे पंख पसारे। मयूर मयूरी को ऐसे रिझाए, मयूर मयूरी को ऐसे रिझाए। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। इस धरती पर, इस धरती पर माँ के सपूत है सारे, इस धरती पर माँ के सपूत है सारे। गरीब ना कोई रईस यहाँ है, गरीब ना कोई रईस यहाँ है। अपनी बाहें पसारे हुए हैं, अपनी बाहें पसारे हुए हैं। सबको साथ लिए समेटे हुए। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। नई उमंग है नए तराने, नई उमंग है नए तराने। हर कोई आए साथ हमारे, हर कोई आए साथ हमारे। फूलों से भरी गुलाबों की शाख भरी है, फूलों से भरी गुलाबों की शाख भरी है। दुल्हन होके सजी धरती, दुल्हन होके सजी धरती। लाल चुनरिया ओढ़ी हो जैसे, लाल चुनरिया ओढ़ी हो जैसे। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। एक मस्त दोस्त, एक मस्त दोस्त साथ है, आगे आगे फिरकी लेके चले हैं। दूजा देखो पतंग बधाए हैं, दूजा देखो पतंग बधाए हैं। कहीं पतंगे आसमां में हिचकोले खाए हुए हैं। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। हाथों में धागे की फिरकी लेके हर कोई आसमां में पतंग उड़ाए। एक ने कहा, एक ने कहा जीवन की डोर है ये, एक ने कहा जीवन की डोर है ये। जान में है जब तक दम, नसीबा हाथ में हमारे है। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। मेरी उड़ान, मेरी उड़ान चांद सितारों तक है। तेरा जब तक साथ है पतंग मेरे पास है, तेरा जब तक साथ है पतंग मेरे पास है। टूटने न दूंगा, टूटने न दूंगा डोर को मेरे, टूटने न दूंगा डोर को मेरे। तेरी मेरी यारी यही लाख पते की बात है प्यारे, लाख पते की बात है प्यारे। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। चलो हम सब मिलके सुनहरी वसंत ऋतु मनाए। धन्यवाद। वेरी नाइस, ब्यूटीफुल, बहुत ही खूबसूरत संजीवनी जी, आपने बहुत ही ब्यूटीफुल वर्णन किया है। और बहुत ये ही सुंदर। और ये एक बात अच्छी कही कि ये सब लोग, सबके लिए है, अमीर गरीब जो भी हो, सबके लिए मौसम जो है वो खुशी का संदेश ले आता है। और हम भी मिलके ये मना ही रहे हैं वसंत ऋतु हमारी कविताओं के थ्रू, है ना, आपस में। तो मैंने कुछ पंक्तियां लिखी हैं, वो पेश करना चाहूंगी। थैंक यू मैम। Thank you. Kindly mute yourself, please, because a lot of noise there. Yeah, thank you. बसंत बहार, हर फूल का रंग आकार निराला, हर फूल का रंग आकार निराला। हर पत्ते की अपनी पहचान, हर पत्ते की अपनी पहचान। कोई दो पत्ता भी एक जैसा नहीं होता। कैसी सोच और समझ से रची अनोखे अंदाज में हर एक जान, कैसी सोच और समझ से रची अनोखे अंदाज में हर एक जान। तितली के पंखों पर करी जो चित्रकारी, तितली के पंखों पर करी जो चित्रकारी।
पंछी के चहचहाने की है अदा ही न्यारी न्यारी। पंछी के चहचहाने की है अदा ही न्यारी न्यारी। कुहू कुहू जब बोले कोयल, कुहू कुहू जब बोले कोयल, झूमे लता खाए हिचकोले। कुहू कुहू जब बोले कोयल, झूमे लता खाए हिचकोले। भंवरों के गुनगुन गाने से, भंवरों के गुनगुन गाने से, कलियां शर्माकर हौले डोले। कलियां शर्माकर हौले डोले। मन के तारों पर बजे झनकार, मन के तारों पर बजे झनकार, जब बरसे सावन की बौछार। मन के तारों पर बजे झनकार, जब बरसे सावन की बौछार। मंद पवन के झोंके जब, मंद पवन के झोंके जब, लाए संग संग बसंत बहार। लाए संग संग बसंत बहार। थैंक यू, थैंक यू। Beautiful it is here. I like बहुत that सुंदर, तितली very के nice. पंख पर, सॉरी, तितली तितली के पंख पर चित्रकारी जो Thank you. That's beautiful. Yeah. So I think most of the poets who had given me their names have already read their poems. Anupam ji, I don't see here. So is there anyone else who would like to read some other poem on, preferably on Basant Bahar only? अंजलि जी, आपने हाथ ऊंचा किया है। मैंने एक्चुअली एक्यूरेट बसंत पर तो नहीं है, पर फूलों के ऊपर है एक कविता। जी तो जी, आप कहें तो मैं उसको पढ़ दूं? श्योर श्योर श्योर, प्लीज। जी, फूलों से हमने क्या सीख सकते हैं, उसके ऊपर मैंने एक कविता लिखी थी, तो वही आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। फूलों सा जीवन। फूलों से सीखें दुनिया में जीना हम, फूलों से सीखें दुनिया में जीना हम, फूलों की तरह खिलते रहे सदा हम, फूलों की तरह खिलते रहे सदा हम, और फूलों की खुशबू से महकते रहे हम, फूलों की खुशबू से महकते रहे हम, क्षण भर की जिंदगी को जी ले हम, क्षण भर की जिंदगी को जी ले हम, महके और महकाए जीवन का हर क्षण, महके और महकाए जीवन का हर क्षण। जैसे फूल जो है वो उसकी लाइफ बहुत कम होती है, फिर भी वो अपनी जिंदगी में सबको खुशियां बिखेर के जाते हैं। कारवां है जिंदगी का हर कदम, कारवां है जिंदगी का हर कदम, बस यूं ही चलेगा हर दम, बस यूं ही चलेगा हर दम, कभी है खुशियां कभी है गम, बस बैठे मुस्कुराए और निहारे उपवन, बैठे मुस्कुराए और निहारे उपवन, न शिकवे शिकायत होंगे कभी कम, न शिकवे शिकायत होंगे कभी कम, हंसने का हुनर जो सीख गए हम, हंसने का हुनर जो सीख गए हम, तो कांटों की सेज भी लगेगी मखमल। जैसे फूल जो है वो कांटों पे, खास तौर से गुलाब का फूल कांटों पे खिला रहता है, तो फूल की तरह अगर हंसने का हुनर सीख गए हम, तो कांटों की सेज भी लगेगी मखमल, और कांटों से न घबराए अब हम, कांटों से न घबराए अब हम, जिंदगी के सफर में अब वक्त है कम, जीले जी भरकर अब धूप है कम, जीले जी भरकर अब धूप है कम, कब शाम ढल जाए नहीं है गम, बस हंसते हंसाते गुजारे हर क्षण, बस हंसते हंसाते गुजारे हर क्षण, और फूलों से सीखे दुनिया हम, दुनिया में जीना हम। जैसे फूलों की जिंदगी बहुत छोटी होती है, फिर भी वो हर एक को खुशियां बिखेर देते हैं, तो उसी तरीके से हम लोग भी अपनी जिंदगी में जो भी क्षण है वो हंसते हंसाते गुजारे, यही कामना करती हूँ। और इसी कामना के साथ थैंक यू। बहुत बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत ही सुंदर। Yeah, I found a थैंक यू nice. सो मच। Yeah, thank you so much, Anjali ji. थैंक यू।
I have found a nice poem written by William Wordsworth on spring. Lines written in early spring. I think we must have all read it in our school days as well, but nice to bring that back to our memories. I heard 1,000 blended notes while in a grove I sat reclined. In that sweet mood when pleasant thoughts bring sad thoughts to the mind. To her fair works did nature link the human soul that through me ran, and much it grieved my heart to think what man has made of man. Through primrose tufts in that green bower, through primrose tufts in that green bower, the periwinkle trailed its wreaths, and it's my faith that every flower enjoys the air it breathes. The birds around me hopped and played. Thy thoughts I cannot measure, but the least motion which they made, it seemed a thrill of pleasure. The budding twigs spread out their fan to catch the breezy air. The budding twigs spread out their fan to catch the breezy air. And I must think, do all I can, that there was pleasure there. If this belief from heaven be sent, if such be nature's holy plan, have I not reason to lament what man has made of man? Have I not reason to lament what man has made of man? हम क्या कर रहे हैं? हम इस खूबसूरत दुनिया का क्या कर रहे हैं? भगवान ने जो हम इतना खूबसूरती दी है, इतनी सीजन्स ब्यूटीफुल दिए हैं, और हम धीरे धीरे इस एनवायरनमेंट को बर्बाद कर रहे हैं, पॉल्यूट कर। So is there Yes. anyone else who would like to read something? Can I say a small poem, Sure. like English? Sure, please. On the canvas of life, colors of feelings are spilt. On the canvas of life, colors of feelings are spilt. Chirping of birds have become sweet melodious songs. Rivers bring in their flow joys of youth. Spring comes smilingly in the embrace of breeze. That is the spring comes smilingly. So this is how spring comes. Yes, it brings so many smiles. There's another, I've written a song also like Geet, Basant Geet, but Wow. only if there is time. There is. Otherwise, yes, somebody else wants to say. Please share your song. Okay, sure. In your lovely voice, we'll definitely like to hear it. So it's like I've imagined tree as a human being, as a young girl, or like जैसे भी tree को सुनव यौवना सा मुस्कुराए बाग में मेरे नव यौवना सा मुस्कुराए बाग में मेरे लय पवन के शजर झूमे बाग में I've forgotten the tune anyway. बाग में मेरे नव यौवना सा मुस्कुराए श्रृंगार कर सोला पी मिलन
बंद पलक कलियां सपन सजोए बाग में मेरे. I've completely forgotten the tune, so I'll just. You can read it. If you don't want to sing it, just read it. So because I've forgotten the tune. Yeah. No problem. You can just read it for us. No, but, words sound so lovely. Okay. श्रृंगार कर 16 पी मिलन की है आस बंद पलक कलियां सपन सजोए बाग में मेरे हरे लाल रंग दुपट्टा गजरा फूलों का फलों से लचक डाल है जाए बाग में मेरे आई बसंत महके तन मन भ्रमर करे गुंजन कलियां खोल बाह मधुपान अली करे बाग में मेरे हौले हौले पर्ण आवरण खोले थे खिजाने एक एक श्रृंगार थे बिखरे बाग में मेरे जब पतझड़ की रुत आती है सब कुछ गिर जाता है जैसे तो शजर व्याकुल आगोश में लेने फिर से यौवन को बसंत आए सृष्टि लुभाए बाग में मेरे. Beautiful. Very nice. Thank you. Thank you so much, Nalini ji. So that brings us beautiful. I forgot the tune. Yeah, but today's program was really lovely. Some nice. happy poems we've heard today and such lovely voices also. So it was, I think, overall a very good topic that we chose. टाइम है क्या? टाइम है थोड़ा सा? नहीं, अभी नेक्स्ट प्रोग्राम नहीं, अभी बंद कर रहे हैं. मैंने कविता नहीं बोलनी मुझे. छोटा सा मेरा मतलब ड्रामास है. औरत और मर्द के बीच में 24 घंटे काम ही काम, इसके ऊपर है. मैं अगले टाइम में बोलूँगी. हाँ जी, प्लीज. Next time we have planned to keep a special program again on two very famous poetesses. This is Mary Angelou, the American poetess who's a feminine activist. And also in Hindi, we would like to focus on the works of Amrita Pritam. She's also a very fantastic poetess who has written mainly in Punjabi, but there are a lot of her translations in Hindi and English. What my aim is that we keep one program every month focusing on these great poets so that we bring our attention to their work as well. So this time it will be a ladies dominant program where two extraordinary lady poets are being discussed. International Women's Day. Yes, right. So that's also approaching. So we'll definitely, I request you all to start working on that and start doing your research on that so that we make it very successful. Thank you so much. दीदी जी, एक लाइन आपके कार्यक्रम के समापन में मैं, यदि मेरे मन के, आपने कहा था कि मन के वीणा के तारों में आई झंकार, तो मेरे मन में एक आ रहा है विचार कि हमें करना चाहिए एक लाइन में एक ऐसी शख्सियत को याद, नाम गुम जाएगा चेहरा ये बदल जाएगा, नाम गुम जाएगा चेहरा ये बदल जाएगा, मेरी आवाज ही पहचान है, घर याद रहे. धन्यवाद. Thank you for reminding us of thank you everyone. Thank you, Lata ji. And with that, I say goodbye to everyone and have a lovely week. Namaskar. Namaskar.